हेलो स्टूडेंट्स, आई एम ममता सिंह, असिस्टेंट प्रोफेसर इन साइकोलॉजी, सेक्टर 6, भिलाई. द टॉपिक ऑफ टुडेज लेक्चर इज मल्टीप्लेक्सिंग. दिस टॉपिक बिलोंग्स टू MSCCS सेकेंड सेमेस्टर, पेपर एडवांस कंप्यूटर एंड नेटवर्क फ्रॉम यूनिट 2. सो लेट स्टार्ट. मल्टीप्लेक्सिंग. मल्टीप्लेक्सिंग इज द टेक्निक दैट अलाउज द साइमल्टेनियस ट्रांसमिशन ऑफ मल्टीपल सिग्नल्स अक्रॉस अ सिंगल डेटा लिंक. Multiplexing technique is widely used in telecommunications, in which several telephone calls are carried through a single wire. That means multiplexing एक ऐसी technique है जो multiple signals को लेती है और एक single data link के माध्यम से उसे different users तक pass on करती है. Multiplexing is done using a device called multiplexer that combine n input lines to generate one output line, that means many to one. Multiplexing जो device के द्वारा होता है, that is multiplexer, जिसे हम MUX भी कहते हैं, जो n input lines को लेता है और उसे output line में convert करता है, जिसे many to one कह सकते हैं. Similarly, multiplexing technique में एक device और use होता है, that is demultiplexer, जिसे हम DMUX कहते हैं, that receives data from a single medium, identifies each and sends to different receiver. Single data link से जो data गए होते हैं उसे receive करने का काम demultiplexer करता है. उस data को receive करने के बाद वापस उसको अलग अलग signals में divide करता है और different users को भेजता है. Multiplexer is a device that has multiple inputs and a single line output. ऐसा एक device जिसमें inputs जो होंगे वो multiple होंगे और जो output होगा वो single line output होगा. इस figure से हम देख सकते हैं कि 0 to 3 inputs आ रहे हैं और output एक single line से हो रहा है. इसमें एक selector होता है जो input data को select करता है कि किस input data को लेकर आगे भेजना है. Just इसका reverse होता है demultiplexer. ये रिसीविंग एंड में लगा होता है. इज अ डिवाइस विथ वन इनपुट एंड मल्टीपल आउटपुट्स. एक इनपुट से मल्टीपल आउटपुट्स लाइन बनाई जाती है. इट इज यूज्ड टू सेंड अ सिग्नल टू वन ऑफ द मेनी डिवाइसेस. एक डिवाइस से अलग अलग डिवाइसेस को सिग्नल भेजने का काम होता है. द मेन डिफरेंस बिटवीन अ मल्टीप्लेक्सर एंड अ डीमल्टीप्लेक्सर इज दैट अ मल्टीप्लेक्सर टेक्स टू और मोर सिग्नल्स एंड एनकोड देम ऑन अ वायर, whereas a demultiplexer does reverse to what the multiplexer does. That means multiplexer बहुत सारे signals को लेता है और उसे एक single data link में भेजता है, जैसा आप figure में देख सकते हैं. Just इसका reverse, demultiplexer single data link से signal को लेता है, वापस उसे multiple signal में convert करके receiving end से users को भेजता है. Types of multiplexing. There are two types of multiplexing. One is analog multiplexing, another is digital multiplexing. Analog multiplexing is further divided in two categories. One is frequency division multiplexing, another is wavelength division multiplexing. Digital multiplexing divided in one category, that is time division multiplexing, TDM. TDM further divided in two types, that is synchronous TDM and asynchronous TDM. Analog multiplexing. The analog multiplexing technique involves signals which are analog in nature. Analog multiplexing में ऐसे signals involve होते हैं जिनका nature analog type का होता है. The analog signals are multiplexed according to their frequency or wavelength. ये एनालॉग सिग्नल अपने फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ के अकॉर्डिंगली मल्टीप्लेक्स किए जाते हैं. इसीलिए एनालॉग मल्टीप्लेक्सिंग में दो टाइप होते हैं. वन इज फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग, अनदर इज वेवलेंथ डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग. तो फर्स्ट हम देखते हैं फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग, FDM. इन एनालॉग मल्टीप्लेक्सिंग द मोस्ट यूज टेक्निक इज FDM. सबसे ज़्यादा पॉपुलर टेक्निक जो थी वो थी FDM. दिस टेक्निक कम्बाइंस मल्टीपल सिग्नल्स इनटू वन सिग्नल एंड ट्रांसमिटेड ओवर द कम्युनिकेशन चैनल. मल्टीपल सिग्नल्स को सिंगल सिग्नल में कन्वर्ट करके ट्रांसमीटर कम्युनिकेट करता है.
In this technique, the bandwidth of the communication channel should be greater than the combined bandwidth of individual signals. इस टेक्निक में जो इंडिविजुअल सिग्नल्स होते हैं, मान लीजिए अगर उसमें चार सिग्नल्स आ रहे हैं, तो उन चारों सिग्नल्स का जो बैंडविड्थ है वो कंबाइन रूप से जितना है उस बैंडविड्थ से ज़्यादा बैंडविड्थ होना चाहिए कम्युनिकेशन चैनल का। अगर कम्युनिकेशन चैनल का बैंडविड्थ इनके कंबाइन बैंडविड्थ से कम है तो डेटा आगे पास नहीं होता। इट इज़ एन एनालॉग टेक्निक। In this technique, each logical sub-channel is allotted to each user. हर एक user को एक logical sub-channel allot कर दिया जाता है। इसे हम कह सकते हैं कि each user owns a sub-channel. Each signal is having different frequency. Channels are separated by the stripe of unused bandwidth called guard bands to prevent overlapping, which are unused portion of the spectrum. Channel is allocated even if no data is to be sent. Frequency division multiplexing में हर एक user का अपना एक sub channel हो जाता है और हर एक signal की frequency different होती है। ये frequency एक दूसरे से अलग separate होने के लिए कुछ unused bandwidth का use करती है। इस unused bandwidth को हम guard bands कहते हैं। ये गार्ड बैंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, किन्हीं भी दो सिग्नल्स के ओवरलैपिंग से डेटा को बचाते हैं। चैनल इज एलोकेटेड इवन इफ नो डेटा इज टू बी सेंट। ये इसमें ऐसा होता है कि अगर डेटा कोई भी सेंड करने के लिए नहीं है तब भी उसके लिए चैनल एलोकेट किया जाता है। हम इसका एक डिसएडवांटेज कह सकते हैं इसको। इस फिगर से हम देख सकते हैं कि सिग्नल वन, सिग्नल टू एंड सिग्नल थ्री ट्रांसमीटर एंड से इनपुट डिवाइस, तीन इनपुट डिवाइस के द्वारा तीन टाइप के सिग्नल्स आ रहे हैं। ये तीनों सिग्नल्स की कैपेसिटी जो है अलग अलग है। ये मल्टीप्लेक्सर के पास पहुँचे, मल्टीप्लेक्सर ने इसे एक सिंगल डेटा लिंक में कन्वर्ट किया, तीन चैनल्स प्रोवाइड किया, चैनल वन, चैनल टू एंड चैनल थ्री। ये तीनों चैनल के जो डेटा हैं, जो सिग्नल्स हैं, आपस में ओवरलैप ना हो इसके लिए गार्ड बैंड सेपरेट करता है इन्हें। जब ये चैनल वापस रिसीविंग एंड में पहुंचते हैं तो डीमल्टीप्लेक्सर सिंगल लिंक को वापस मल्टीपल लिंक में चेंज करता है और डिफरेंट डिफरेंट जिस जिस यूज़र के लिए वो डेटा होते हैं उन्हें सेंड कर देता है। ये टोटली जो आपका FDM होता है वो फ्रिक्वेंसी पे बेस्ड होता है। ये सिग्नल्स डिफरेंट डिफरेंट फ्रिक्वेंसी को लेकर आते हैं, इसीलिए इसका नाम फ्रिक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग कहा गया है। एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ FDM। एडवांटेजेस, FDM इज यूज्ड फॉर एनालॉग सिग्नल्स। FDM प्रोसेस इज वेरी सिंपल एंड ईजी मॉड्यूलेशन। अ लार्ज नंबर ऑफ सिग्नल्स कैन बी सेंड थ्रू एन FDM साइमल्टेनियसली। लार्ज नंबर ऑफ सिग्नल्स को हम साइमल्टेनियसली भेज सकते हैं। डज नॉट रिक्वायर एनी सिंक्रोनाइजेशन बिटवीन सेंडर एंड रिसीवर। डिसएडवांटेजेस देखते हैं इसका। फर्स्ट इज FDM टेक्निक इज यूज्ड ओनली व्हेन लो स्पीड चैनल्स आर रिक्वायर्ड। यह टेक्निक का डिसएडवांटेज यह है कि अगर हमें लो स्पीड चैनल रिक्वायर हो तभी इसका यूज ज़्यादा एफिशियंटली होता है। इट सफर्स द प्रॉब्लम ऑफ क्रॉसटॉक। A large number of modulators are required. It requires a high bandwidth channel. Application of FDM. There are different types of application of FDM. Is there? One is frequency division multiplexing is used for FM and AM radio broadcasting. FM is frequency modulator and AM is audio modulator. It is used in first generation cellular telephone. It is used in television broadcasting and is commonly used in TV networks. कई इसके और applications हैं। Next analog multiplexing का जो topic है, type है बोलना चाहिए, वो है wavelength division multiplexing (WDM). Wavelength division multiplexing is an analog technique in which many data stream of different wavelengths are transmitted in the light spectrum.
वेवलेंथ डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग में जो डेटा होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ के रूप में ट्रांसमिट होते हैं, और ये लाइट स्पेक्ट्रम का यूज़ करते हैं। जैसे हमने FDM में देखा था कि डिफरेंट डिफरेंट फ्रिक्वेंसी लेते हैं, सिमिलरली इसमें डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ लेते हैं। और हमें पता है कि फ्रिक्वेंसी और वेवलेंथ का जो रिलेशन होता है जस्ट अपोजिट होता है, दैट मीन्स WDM इज एक्चुअली फ्रिक्वेंसी डिविजन मल्टीप्लेक्सिंग बट रेफरेंसिंग द वेवलेंथ ऑफ लाइट एज अपोज टू द फ्रिक्वेंसी ऑफ लाइट। इफ़ द वेवलेंथ इंक्रीज द फ्रिक्वेंसी ऑफ द सिग्नल डिक्रीजेज, जब वेवलेंथ बढ़ता है तो फ्रिक्वेंसी कम होता है। इट इज़ द मोस्ट वाइडली यूज टेक्निक फॉर हाई कैपेसिटी ऑप्टिकल कम्युनिकेशन सिस्टम। ऑप्टिकल और लाइट सिग्नल्स आर ट्रांसमिटेड थ्रू ऑप्टिकल फाइबर। FDM और WDM में यह डिफरेंस होता है कि मोस्ट लाइकली तो सेम होते हैं, बट उसके जो बेसिक डिफरेंस ये है कि इसमें वेवलेंथ लिया जाता है, इसमें फाइबर ऑप्टिक्स लिए जाते हैं और लाइट स्पेक्ट्रम का यूज़ किया जाता है। लाइट स्पेक्ट्रम का जो बेनिफिट है वो होता है कि हाई कैपेसिटी वाले ऑप्टिकल कम्युनिकेशन सिस्टम में हम फाइबर ऑप्टिक्स का यूज़ करते हैं। एट द ट्रांसमीटर साइड मल्टीपल ऑप्टिकल ट्रांसमीटर्स विद डिफरेंट वेवलेंथ्स इंडिविजुअली सेंड सिग्नल्स एंड दीज सिग्नल्स आर मल्टीप्लेक्स्ड बाय अ वेवलेंथ मल्टीप्लेक्सर। ट्रांसमीटर साइड में एक वेवलेंथ मल्टीप्लेक्सर लगा होता है जो डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ वाली सिग्नल्स को कैच करते हैं और उसे मल्टीप्लेक्स करके आगे सिंगल लाइन में भेजते हैं। एट द रिसीवर साइड दिस कंपोजिट लाइट सिग्नल इज ब्रोकन इनटू डिफरेंट लाइट वेव्स बाय वेवलेंथ डी मल्टीप्लेक्सर एंड सेंड टू मल्टीपल रिसीवर। रिसीविंग एंड में सिमिलरली एक वेवलेंथ डी मल्टीप्लेक्सर लगा होता है जो सिंगल लाइट सिग्नल को लेता है और उसे मल्टीपल यूजर्स को सेंड करता है। दिस कंबाइनिंग एंड द स्प्लिटिंग ऑफ लाइट वेव इज डन बाय प्रिज्म। प्रिज्म बेंड्स बीम ऑफ लाइट बेस्ड ऑन द एंगल ऑफ इंसिडेंट्स एंड द फ्रिक्वेंसी ऑफ लाइट वेव्स। इसमें प्रिज्म का यूज किया जाता है लाइट को स्प्लिट करने के लिए और कंबाइन करने के लिए। प्रिज्म का जो बेसिक नेचर होता है उसके अकॉर्डिंगली अगर उसमें एक स्ट्रेट बीम ऑफ लाइट आती है तो उसे बेंड करता है, और बेंड लाइट आती है तो उसे स्ट्रेट करता है। WDM कॉन्सेप्ट को हम इस फिगर से देख सकते हैं। इनपुट डिवाइसेस में ट्रांसमीटर A1, A2, A3, A4 एंड A5 ट्रांसमीटर साइड्स में लगे हुए हैं, जिसमें इंडिविजुअल सिग्नल्स अब डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ के सिग्नल्स हैं जो पास ऑन हो रहे हैं। यहाँ एक वेवलेंथ मल्टीप्लेक्सर लगा हुआ है। वेवलेंथ मल्टीप्लेक्सर इन सिग्नल्स को कैरी करता है और एक सिंगल पाथ में मल्टीप्लेक्स्ड रूप में मिक्स सिग्नल के रूप में आगे भेजता है। आगे डीमल्टीप्लेक्सर होता है, वेवलेंथ डीमल्टीप्लेक्सर, जो सिंगल लाइन मिक्स सिग्नल्स को लेता है, वापस उन्हें डीमल्टीप्लेक्स करके डिफरेंट डिफरेंट सिग्नल्स में कन्वर्ट कर देता है, और रिसीविंग एंड्स में रिसीवर A1, A2, A3, A4 एंड A5 को भेज देता है। एडवांटेजेस ऑफ WDM। वन इज फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन इज पॉसिबल एंड इजियर टू रिकनफिगर। सेकेंड इज WDM मल्टीप्लाई द इफेक्टिव बैंडविड्थ ऑफ अ फाइबर ऑप्टिक कम्युनिकेशन चैनल। थर्ड इज अ फाइबर ऑप्टिक रिपीटर डिवाइस कॉल्ड द RBM एम्पलीफायर कैन मेक WDM अ कॉस्ट इफेक्टिव एंड इट इज द लॉन्ग टर्म सोल्यूशन। इसमें जो फाइबर ऑप्टिक केबल यूज किया जाता है ये बहुत ही लंबे समय के लिए यूज कर सकते हैं, ड्यूरेबल होता है और इसलिए ये कॉस्ट इफेक्टिव होता है। इससे हम कॉस्ट कम, मतलब बार बार बदलना नहीं पड़ता, इसलिए कॉस्ट कम लगती है। दिस रिड्यूसेस द कॉस्ट एंड इंक्रीजेस द कैपेसिटी ऑफ द केबल टू कैरी डेटा। ऑप्टिकल कंपोनेंट्स आर सिमिलर एंड मोर रिलायबल। ऑप्टिकल जो कंपोनेंट्स होते हैं वो दूसरे कंपोनेंट्स की तुलना में हमेशा ज़्यादा रिलायबल होते हैं। इट प्रोवाइड्स हायर बैंडविड्थ एंड ऑप्टिकल कंपोनेंट्स एंड सिंपल एंड मोर रिलायबल। दिस कुड बी द बेस्ट अप्रोच एज इट इज सिंपल टू इम्प्लीमेंट। ये इम्प्लीमेंट करने में भी सिंपल होते हैं। इट यूजेस लाइट ऑफ डिफरेंट कलर्स टू क्रिएट अ नंबर ऑफ सिग्नल पाथ। डिफरेंट डिफरेंट कलर की लाइट यूज करते हैं जिससे डिफरेंट डिफरेंट सिग्नल पाथ क्रिएट हो सकता है।
It uses optical prism to separate the different colors at the receiving end, and optical prism does not require power source. ये ऑप्टिकल प्रिज्म का यूज करता है और ऑप्टिकल प्रिज्म किसी भी पावर सोर्स का यूज नहीं करता. इजियर टू रिकन्फिगर. दिस सिस्टम यूज टेम्परेचर स्टेबलाइज्ड लेजर टू प्रोवाइड द नीडेड चैनल काउंट. डिसएडवांटेजेस ऑफ WDM. लाइट वेव कैरिंग WDM आर लिमिटेड टू 2 पॉइंट सर्किट. इसमें जो लाइट वेव्स रहती हैं वो सीमित होती हैं केवल 2 पॉइंट सर्किट के लिए. सिग्नल कैन नॉट बी वेरी क्लोज. सिग्नल बहुत क्लोज नहीं हो सकते. कॉस्ट ऑफ द सिस्टम इंक्रीजेस विद द एडिशन ऑफ ऑप्टिकल कंपोनेंट्स. डिफिकल्टी इन वेवलेंथ ट्यूनिंग एंड डिफिकल्टी इन अ कैस्केड टोपोलॉजी. सेकंड हमारा जो मल्टीप्लेक्सिंग का टाइप है दैट इज डिजिटल मल्टीप्लेक्सिंग. The term digital represent the discrete bits of information. Hence, the available data is in the form of frames or packets which are discrete. इसमें जो डेटा होते हैं वो पैकेट्स के फॉर्म में होते हैं और फ्रेम के फॉर्म में होते हैं, इसलिए डिजिटल सिग्नल्स कहलाते हैं. इसके अंतर्गत आता है टाइम डिविजन मल्टीप्लेक्सिंग. यह डिजिटल टाइप की मल्टीप्लेक्सिंग होती है. इसमें जो आप डेटा होते हैं वो फ्रिक्वेंसी पे बेस्ड ना होकर या वेवलेंथ पे बेस्ड ना होकर टाइम पर बेस्ड होते हैं. इसमें टाइम को छोटे छोटे फ्रेम्स में बांट दिया जाता है जिसे हम स्लॉट्स कहते हैं, और एक सिंगल कम्युनिकेशन चैनल का यूज होता है. टाइम डिविजन मल्टीप्लेक्सिंग इज अ टेक्निक ऑफ मल्टीप्लेक्सिंग वेयर द यूजर्स आर अलाउड द टोटल अवेलेबल बैंडविड्थ ऑन टाइम शेयरिंग बेसिस. जितने भी अवेलेबल बैंडविड्थ होती है उसे मल्टीपल सिग्नल्स के लिए शेयर किया जाता है टाइम शेयरिंग बेसिस पर, और इसको राउंड रॉबिन बेसिस पर बांटा जाता है. राउंड रॉबिन बेसिस आप जानते होंगे, ऑपरेटिंग सिस्टम में आपने देखा पढ़ा होगा कि टाइम शेयरिंग में जितना भी पर्टिकुलर टाइम होता है वो सभी प्रोसेस को बांट दिया जाता है. सिमिलरली जितने भी सिग्नल्स होंगे उन्हें सेम टाइम स्लॉट यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है. टोटल टाइम अवेलेबल इन द चैनल इज डिवाइडेड बिटवीन सेवरल यूजर्स. द TDM सिग्नल इन द फॉर्म ऑफ फ्रेम इज ट्रांसमिटेड ऑन द कॉमन कम्युनिकेशन मीडियम. TDM के कॉन्सेप्ट को इस फिगर से हम देख सकते हैं. थ्री डिफरेंट सोर्सेस, वन इज ए, बी एंड सी. ए, बी, सी तीन डिफरेंट सोर्सेस हैं क्योंकि यहाँ पे तीन सोर्सेस हैं, तो इनके जो स्लॉट्स होते हैं, फ्रेम के जो स्लॉट्स हैं, ये भी तीन पार्ट में बटे हुए हैं. यहाँ आप देख सकते हैं 3 स्लॉट्स में डेटा जा रहा है. यहाँ मल्टीप्लेक्सर इन डेटा को कैरी किया, मल्टीप्लेक्स किया, तो डेटा जो जा रहा है Frame 1, Frame 2, Frame 3, तीन फ्रेम से होकर डेटा पास ऑन हो रहा है. फर्स्ट फ्रेम में आप देख सकते हैं कि A1, B1 एंड C1, दैट मीन्स सोर्स A का A1, सोर्स B का B1, सोर्स C का C1 एक फ्रेम में सेट हुआ. सेकंड फ्रेम में फिर A2, B2, C2 और थर्ड फ्रेम में A3, B3 और C3 जाएगा. तो हर डेटा को एक पर्टिकुलर टाइम स्लॉट मिलता है, उसी टाइम स्लॉट में डेटा आगे जाता है और रिसीव होता है. इस TDM के दो टाइप होते हैं, वन इज सिंक्रोनस TDM, अनदर इज ए सिंक्रोनस TDM. तो सिंक्रोनस TDM में हम देखते हैं कि डेटा कैसे आगे जाता है. इन सिंक्रोनस टाइम डिविजन मल्टीप्लेक्सिंग ईच डिवाइस इज अलॉटेड विथ अ फिक्स्ड टाइम स्लॉट्स रिगार्डलेस ऑफ द फैक्ट दैट द डिवाइस हैज एनी डेटा टू ट्रांसमिट और नॉट. हर एक डिवाइस को एक पर्टिकुलर फिक्स स्लॉट दे दिया जाता है. अगर उसमें कोई डेटा भेजने के लिए है या नहीं है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता. जैसे हम यहाँ देख रहे हैं 4 इनपुट डिवाइसेस ए, बी, सी, डी यहाँ डेटा भेज रहे हैं. ए के डेटा, बी के डेटा, सी एंड डी. यहाँ मल्टीप्लेक्सर इन डेटा को लिया और आगे भेजा. यहाँ आप देखिए ए, बी, सी, डी एक स्लॉट में गया, देन अगेन फिर ए, बी, सी, डी जाएगा, पर क्योंकि बी के वन सेक्शन ही है तो बी में आगे कोई डेटा भेजने के लिए नहीं है. सिमिलरली सी के पास भी कोई डेटा भेजने के लिए नहीं है, पर डी के पास डेटा है तो यहाँ डेटा जाएगा. तो बी और सी के एक एक स्लॉट यहाँ पर एम्प्टी रह गए. तो
सिंक्रोनस टीडीएम में अगर डेटा भेजने के लिए नहीं भी है तब भी उस डिवाइस को एक पर्टिकुलर स्लॉट अलॉट किया जाता है, तो हम इसका ये डिसएडवांटेज कह सकते हैं। ये डेटा डीमल्टीप्लेक्स हुआ और वापस फिर डिफरेंट डिफरेंट यूजर्स को पास ऑन हुआ। द डिवाइस हैज़ टू ट्रांसमिट डेटा विद इन दिस टाइम स्लॉट। इफ द डिवाइस डज नॉट हैव एनी डेटा टू सेंड देन इट्स टाइम स्लॉट रिमेन एम्प्टी। When a frame gets transmitted over the particular time slot, the next frame uses the same channel to get transmitted and the process is further repeated until the completion of the transmission. The various time slots are organized into frames and each frame consists of one or more time slots dedicated to each sending device. If there are n sending devices, there will be n slots in frame. That means one slot for each device. जितने sending device होते हैं उतने ही number of slots बनते हैं frame में, मतलब अगर एक slot है तो एक device के लिए एक slot reserve रहता है। Asynchronous TDM. In asynchronous time division multiplexing, time slots are not fixed to a particular device. Instead, they are allotted to any of the device that have data to be sent. किसी पर्टिकुलर डिवाइस के लिए डेटा पर्टिकुलर डिवाइस के लिए पहले से टाइम फिक्स नहीं होता, उसी डिवाइस के लिए टाइम दिया जाता है जिसके पास डेटा सेंड करने के लिए अवेलेबल है। दैट मीन्स स्लॉट्स आर फ्लेक्सिबल। द टाइम स्लॉट्स इन एसिंक्रोनस टीडीएम आर ऑलवेज लेस देन द नंबर ऑफ डिवाइसेस। हमने इसके पहले देखा कि बैंडविड्थ जो होती है कम्युनिकेशन चैनल्स की हमेशा ज़्यादा होना चाहिए, पर टीडीएम में ऐसा नहीं है। टीडीएम में जितने भी सिग्नल्स भेजे जा रहे हैं उसकी बैंडविड्थ पास होने वाले जो सिग्नल्स हैं उससे कम हो सकती है। इट इज़ ऑल्सो नोन फॉर एग्जाम्पल इफ वी हैव एक्स डिवाइसेस एंड वाई टाइम स्लॉट्स। अगर हमारे पास x डिवाइस है, x डिवाइस को हम x से डिनोट कर रहे हैं और टाइम स्लॉट को y से, y शुड ऑलवेज बी लेस देन x, मतलब टाइम स्लॉट डिवाइस से कम हो सकता है। इट इज ऑल्सो नोन एज स्टैटिस्टिकल टाइम डिविजन मल्टीप्लेक्सिंग। हियर द टोटल स्पीड ऑफ इनपुट लाइन कैन बी ग्रेटर देन द कैपेसिटी ऑफ द पाथ। एसिंक्रोनस में आप देखिए पहले वाला जो आपका फिगर था सिंक्रोनस का वही फिगर यहाँ लिया गया है, पर इसमें जो डेटा हम यहाँ पर एम्प्टी जा रहा था बी और सी का डेटा, आप देख सकते हैं कि ये डेटा यहाँ पर एम्प्टी नहीं जा रहा है और उसके लिए कोई स्लॉट ही प्रोवाइड नहीं किया गया है। डेटा यहाँ ए बी सी के फॉर्म में गया देन डी ए डी के फॉर्म में, जितना डेटा है उतने ही स्लॉट्स बनाए गए हैं। तो एसिंक्रोनस टीडीएम जो होता है वो सिंक्रोनस टीडीएम की तुलना में ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि उसमें कोई भी एम्प्टी स्लॉट नहीं होता है तो डेटा का वेस्टेज नहीं होता, स्लॉट्स का वेस्टेज नहीं होता। एडवांटेजेस ऑफ टीडीएम। टीडीएम इज मोर फ्लेक्सिबल देन अदर मल्टीप्लेक्सिंग। इंटर मॉड्यूलेशन डिस्टॉर्शन इज एब्सेंट। सर्किटरी इज नॉट वेरी कॉम्प्लेक्स। द प्रॉब्लम ऑफ क्रॉसटॉक इज नॉट सीवियर। TDM mainly used for digital signals, but it also can be used for analog signals. TDM provides higher efficiency than FDM as it has dynamic coordination. TDM system does not need any carrier waves or carrier signals. The hardware required for TDM is very less. TDM circuits are not so complex than other system like FDM and WDM. In the TDM system, the full bandwidth of a channel can be used. TDM has dynamic coordination and provides more throughput than FDM. Disadvantage of TDM. Reliable synchronization is required in time division multiplexing. It requires large bandwidth, complex to implement due to slow narrow band feeding. All the TDM channels may get wiped out. There is no intermodulation distortion. Application. Time division multiplexing is used in integrated service digital network ISDN telephone system में इसका use किया जाता है। It is also used in public switch telephone network.
Digital audio mixing system, time division multiplexing is used in pulse code modulation PCM, used in GSM or global system for mobile communication. It is used in satellite access system. It is used in cellular radio. सो स्टूडेंट्स, आज का ये मल्टीप्लेक्सिंग का टॉपिक जो था आज यहीं कवर होता है. इसमें अगर आपको कोई भी क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं, तो कमेंट सेक्शन में आप उसे लिख सकते हैं. थैंक यू.